ओके गाइस, वेलकम टू न्यू ब्लॉग। तो गाइस सारे गुल का स्वागत है। आई होप आप सब ठीक होंगे, मैं भी बढ़िया ही हूँ। तो गाइस फाइनली मैं सुबह उठ चुका हूँ और फ्रेश भी नहीं हुआ हूँ। तो गाइस फ्रेश होकर आपसे मिलते हैं। तो गाइस बाय। तो गाइस फिलहाल टाइम मेरे घर पे ओम आ चुका है, क्योंकि अभी जाएंगे बाल काटने। ओम का बाल काटेंगे, तो चलो गाइस। तो गाइस ओम का बाल काटना हो गया था। ओम मुझे घर पे छोड़ के वो खुद घर पे चला गया, क्योंकि उसका भाई का आज बारात है ना। तो गाइस चलो मैं नहा के आपसे मिलता हूँ। तो गाइस बाय। तो गाइस फाइनली मेरा नहाना हो चुका है, तो आप गेट पे चलते हैं और गेट पे जाके मिलते हैं गाइस बाय। तो गाइस फाइनली मैं गेट पे पहुंच चुका हूँ। गेट का व्यू देखो, बहुत ही बढ़िया व्यू आ रहा। गेट का व्यू देखो, देखो गेट का व्यू देखो, व्यू चेक करो गाइस। देखो पानी में मछली है बहुत बड़ा बड़ा। देखो यहाँ पर देखो गाइस, यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो मच्छी है बहुत। तो गाइस जहाँ पर भी वीडियो बना रहा हूँ खाली डीजे का आवाज़ आ रहा है, क्योंकि आज शादी है, बहुत जगह शादी है। तो क्या बताऊँ, फिलहाल टाइम गेट के ऊपर जाके उसके बाद घर। तो गाइस फिलहाल टाइम गेट के ऊपर आ चुका हूँ, तो अभी सीधा घर में जाके आपसे मिलते। तो गाइस भाई, तो गाइस फाइनली मैं घर में आ चुका हूँ। तो बाहर का व्यू देखो कैसा हो गया है। देखो गाइस बाहर का व्यू बहुत अंधेरा होने वाला है। तो गाइस चलो, तो गाइस वीडियो करते हैं पर एंड। आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।